आमतौर पर सर्दियाँ काफ़ी लोगों को बहुत पसंद होती है, लेकिन क्या आप जानते हैं ये मौसम अपने साथ कई बीमारियां भी लेकर आता है। ठंडे मौसम में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से खांसी, सर्दी, जुकाम और बुखार जैसी दिक्कतें ज़्यादा देखने को मिलती है। ठंड के मौसम में इम्यूनिटी लो होने की वजह से हमारा शरीर इन बीमारियों से लड़ नहीं पाता। आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रही हूँ जो ऐसी ही कुछ परेशानियों से आपका बचाव करने में मदद कर सकती हैं। कॉमन कोल्ड एक माइल्ड वायरल इन्फेक्शन है जो आपके नोज, एयरवेज, थ्रोट और साइनस को इफेक्ट करता है और यह बहती नाक, छींकने, गले में खराश और खांसी जैसे लक्षण भी पैदा करता है। सर्दियों में हम लोगों को खांसते हुए देखते हैं क्योंकि यह न केवल ठंडे वायरस के कारण होता है बल्कि ये ठंडी हवा और टेम्परेचर में होने वाले चेंजेस से भी बढ़ जाती है। वैसे देखा जाए तो खांसी एक इम्पॉर्टेंट रिफ्लेक्स है जो आपकी एयरवेज और लंग्स को किसी भी तरह के इरिटेंट से बचाने में मदद करता है। खांसी आपके लंग्स और गले में हवा या कोई पार्टिकल्स को 50 माइल्स पर आवर की स्पीड में बाहर निकाल सकता है। आमतौर पर खांसी का होना नॉर्मल माना जाता है क्योंकि ये आपके थ्रोट और एयरवेज को म्यूकस या बलगम से साफ रखने में मदद करता है। आपने कई बार लोगों को ड्राई कॉफ या प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव कॉफ कहते हुए सुना होगा। ड्राई नॉन प्रोडक्टिव खांसी, जिसे सूखी खांसी भी कहते हैं, ये कफ या म्यूकस प्रोड्यूस नहीं करता। कई बार किसी तरह की एलर्जी या एसिड रिफ्लेक्स की वजह से भी सूखी खांसी हो सकती है। वेट कॉफ, जिसे प्रोडक्टिव कॉफ भी कहते हैं, जो म्यूकस या कफ पैदा करता है। जिन्हें खांसी हुई है उन्हें ऐसा लग सकता है जैसे छाती या गले के पीछे कुछ फंस गया हो। वेट कॉफ इंडिकेट करता है कि आपका शरीर सामान्य से ज्यादा म्यूकस प्रोड्यूस कर रहा है। वैसे जब आप किसी फ्लू जैसे इन्फेक्शन से लड़ रहे होते हो तब भी आपका शरीर सामान्य से अधिक म्यूकस प्रोड्यूस करता है। ये इन्फेक्शन पैदा करने वाले ऑर्गेनिजम्स को ट्रैप करके उन्हें बाहर निकालने में मदद करने के लिए ऐसा करता है। खांसी आपको अपने लंग्स और छाती में फंसने वाले सभी एक्सेस फ्लेम से छुटकारा पाने में मदद करती है। वजह चाहे जो भी हो, खांसी का होना हमारे एवरीडे रूटीन को काफी हद तक डिस्टर्ब कर सकता है। कुछ और कारण हैं जिसकी वजह से आपका शरीर सामान्य से अधिक म्यूकस प्रोड्यूस कर सकता है, जिससे आपको प्रोडक्टिव खांसी डेवलप हो सकती है। अगर आपकी खांसी कुछ हफ्तों से ज्यादा समय तक चल रही है तो इसके कुछ कारण हो सकते हैं ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, COPD, सिस्टिक फाइब्रोसिस और एस्थमा। ब्रोंकियल ट्यूब्स में होने वाले सूजन को ब्रोंकाइटिस कहते हैं। ये ट्यूब जो आपके लंग्स में हवा ले जाते हैं। एक्यूट ब्रोंकाइटिस आमतौर पर कई प्रकार के वायरस द्वारा होता है। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस एक ऐसी कंडीशन है जो अक्सर स्मोकिंग के कारण होती है। निमोनिया लंग्स में होने वाली एक इन्फेक्शन है जो बैक्टीरिया, वायरस या फंगाई के कारण होती है। ये एक ऐसी कंडीशन है जो माइल्ड से जानलेवा तक सीवियर हो सकती है। क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज एक ग्रुप ऑफ कंडीशंस है जो आपके लंग्स और ट्यूब्स दोनों को नुकसान पहुंचाते हैं, जो आपके फेफड़ों में हवा ले जाते हैं। धूम्रपान COPD होने का एक मुख्य कारण है। सिस्टिक फाइब्रोसिस रेस्पिरेटरी सिस्टम की एक जेनेटिक कंडीशन है जिसका निदान आमतौर पर बचपन के दौरान किया जाता है। ये लंग्स और अन्य अंगों में मोटी चिपचिपी बलगम के उत्पादन का कारण बनता है। ऐसा माना जाता है कि एस्थमा वाले लोगों को ज्यादातर सूखी खांसी होने की संभावना होती है। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन जो आपको खांसी की पहचान करने में मदद कर सकती है और कुछ ऐसे कंडीशंस जिसकी वजह से खांसी हो सकती है। वैसे आप सर्दी, एलर्जी और साइनस इन्फेक्शन के कारण होने वाली खांसी का इलाज कई ओवर द काउंटर मेडिकेशन
या होम रेमेडीज के साथ भी कर सकते हैं। मैं आपके साथ कुछ ऐसी होम रेमेडीज शेयर करने जा रही हूँ जो आपकी खांसी को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकती है। शहद लंबे समय से गले में खराश और खांसी को शांत करने के लिए एक घरेलू उपाय रहा है। इन दोनों ही प्रॉब्लम्स को अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के इन्फेक्शन के रूप में ग्रुप किया जाता है। शहद को विशेष रूप से आयुर्वेद में रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन ट्रीटमेंट के रूप में जाना जाता है। कुछ स्टडीज की माने तो 1 चम्मच शहद अडल्ट और 1 साल से अधिक उम्र के बच्चों में खांसी से संबंधित लक्षण को ओवर द काउंटर मेडिकेशन के कंपैरिजन में ज्यादा इफेक्टिवली खांसी को कंट्रोल कर सकता है। अदरक एक पॉपुलर ट्रेडिशनल रेमेडी है। इसका इस्तेमाल अक्सर नौजिया और पेट खराब होने के इलाज के लिए किया जाता है, लेकिन ये खांसी को भी शांत करता है। स्टडीज से पता चलता है कि अदरक एयरवेज की मसल्स को आराम देता है और खांसी के साथ साथ अस्थमा के लक्षणों में भी फायदेमंद माना जाता है। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी कंपाउंड होते हैं जो गले में इन्फ्लेमेशन और सूजन को कम करते हैं। हल्दी का इस्तेमाल ट्रेडिशनली कई बीमारियों को क्योर करने के लिए किया जाता है, जिसमें खांसी भी शामिल है। इसके एक्टिव कंपाउंड्स कर्क्यूमिन में पोटेंट एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होते हैं। कफ और खांसी की प्रॉब्लम में आराम पाने के लिए कच्ची हल्दी का इस्तेमाल काफी इफेक्टिव माना जाता है। हल्दी में कई मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होते हैं और इसकी तासीर गर्म होने की वजह से खांसी, जुकाम और कफ की प्रॉब्लम में कच्ची हल्दी को यूज करने से अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। आप चाहें तो कच्ची हल्दी को दूध में उबालकर पी सकते हैं। इससे आपको कफ की समस्या में काफी आराम मिलेगा। ये रेमेडी सुनने में काफी सिंपल लग सकती है। नमक और पानी का गरारा एक स्क्रैची थ्रोट को शांत करने में मदद कर सकता है, जो आपकी खांसी का कारण बन सकती है। आपको करना सिर्फ इतना है कि 1 गिलास गर्म पानी ले, उतना गर्म जितना आप बर्दाश्त कर सकते हो। 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच नमक मिलाएं और गार्गल करें। नमक के पानी का गरारा करने से आपकी सर्दी से जुड़ी सारी समस्याओं में फायदा मिलता है। नमक के पानी के गरारे सर्दी से होने वाली नोज ब्लॉकेज को भी क्लियर करते हैं। कई लोगों को नाक में ब्लॉकेज के कारण सूजन भी हो जाता है। नमक के पानी के गरारे नाक की सूजन को भी दूर करते हैं। पानी हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए काफी फायदेमंद तो है ही, बल्कि ज्यादा पानी पीने से हमारी खांसी को भी कंट्रोल करने में मदद मिलती है। जी हाँ, पानी हमारे बॉडी को हाइड्रेट तो करता ही है, बट इट ऑल्सो थिन्स द म्यूकस इन योर थ्रोट। खांसी, जुकाम और गले की खराश को कम करने के लिए गुनगुना या गर्म पानी पीने से काफी आराम मिलता है। ट्राई करके देखिए। That's all for today. अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं आपसे मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में कुछ और विंटर टिप्स के साथ। Till then, take care of yourself.